हेलो एवरीबॉडी, आप लोग कैसे हैं? मेरे ख्याल से ठीक ही होंगे। आइए कहानी को देर न करते हुए स्टार्ट करते हैं। चांदवन की दो धड़कनें, एक लंबी मासूम प्रेम कहानी। बहुत दूर ऊंचे पहाड़ों और फैली हुई हरियाली के बीच एक जंगल था, चांदवन। इस जंगल का नाम यूं ही नहीं पड़ा था। कहते थे कि यहाँ चांद रात को जमीन पर उतर आता है। पेड़ों की पत्तियां चांदी सी चमकने लगती और हवा में ऐसा सुकून घुल जाता कि थके हुए दिल भी मुस्कुरा उठे। चांदवन में हर जानवर एक दूसरे को जानता था। यहाँ रिश्ते डर से नहीं, भरोसे से बनते थे। चीकू जंगल की मुस्कान। चीकू खरगोश इसी जंगल में रहता था। उसके छोटे छोटे कान हमेशा फड़फड़ाते रहते, जैसे कोई नई शरारत सोच रहे हों। वह तेज दौड़ता था, पर उससे भी तेज उसका दिल था, जो हर किसी के लिए फिक्रमंद रहता। बूढ़ा कछुआ हो या नन्ही गिलहरी, अगर किसी को मदद चाहिए होती तो चीकू सबसे पहले पहुंचता। रानी खामोश खूबसूरती चांदवन के शांत कोने में रहती थी। रानी हिरनी, वह बहुत कम बोलती थी, लेकिन उसकी आंखों में एक पूरी दुनिया बसी थी। उसे सुबह सुबह नदी के किनारे बैठना, बहते पानी में अपना अक्स देखना और सपनों में खो जाना पसंद था। जंगल के जानवर कहते थे, रानी की चुप्पी में भी एक कहानी है। पहली नजर, पहला एहसास। एक सुबह चीकू गाजर खोजते खोजते नदी के पास पहुंचा। वहीं रानी पानी पी रही थी। जब उनकी नजरें मिलीं, तो समय जैसे ठहर गया हो। चीकू को पहली बार अपनी बातों की कमी महसूस हुई। रानी ने हल्की सी मुस्कान दी और वही मुस्कान चीकू के दिल में उतर गई। उस दिन वे ज्यादा नहीं बोले, पर दोनों कुछ साथ लेकर लौटे।
एक अनकहा एहसास, मुलाकातों का सिलसिला। अब चीकू हर सुबह नदी की ओर जाने लगा। कभी वह ताजी गाजर लाता, तो कभी मीठे जामुन। रानी पहले झिझकती, फिर मुस्कुराने लगी। वे दोनों पास बैठकर बादलों के आकार ढूंढते, हवा की बातें सुनते और जंगल की खामोशी को महसूस करते। धीरे धीरे दोस्ती ने जड़ें जमा ली। बारिश और भरोसा। एक दिन आसमान अचानक काला पड़ गया। तेज हवा चली, बारिश शुरू हुई। रानी जंगल के अंदर रास्ता भटक गई। हर आवाज उसे डरा रही थी। तभी किसी ने पुकारा, रानी। वह चीकू था। भीगते हुए भी वह मुस्कुरा रहा था। उसने रानी को एक विशाल पेड़ के नीचे ले जाकर कहा, डरना मत, डरना मत, डरना मत। मैं तुम्हारे साथ हूँ। अब तुम अकेली नहीं हो। रानी की आंखें नम हो गईं। उस दिन उसने भरोसा करना सीखा। एहसासों की गहराई। बारिश के बाद सब कुछ बदल गया। अब चीकू हर शाम रानी को उसके घर तक छोड़ने लगा। रानी उसकी आहट पहचानने लगी। चांदवन की हवा फुसफुसाने लगी, यह सिर्फ दोस्ती नहीं है, बिना कहे प्यार बसंत आया। पूरा जंगल फूलों से भर गया। चीकू एक सफेद फूल लेकर रानी के पास पहुंचा। उसने कहा, मेरे पास कहने को बहुत कुछ है, पर शब्द कम पड़ जाते हैं। रानी ने फूल थामा और बोली, जो महसूस हो वही काफी होता है। साथ का वादा। अब वे रोज साथ चलते, कभी चांदनी में, कभी धूप में। कोई बड़े वादे नहीं,
बस साथ निभाने का सुकून। अंत नहीं शुरुआत। आज भी चांदवन में जब चांद निकलता है तो जानवर मुस्कुराकर कहते हैं, अगर प्यार देखना हो तो चीकू और रानी को देखो। जहां दो दिल बिना शोर एक दूसरे के साथ धड़कते हैं। तो दोस्तों, यह कहानी अगर आपको पसंद आई हो तो लाइक कमेंट शेयर करना, चैनल को सब्सक्राइब करना। हम आपके लिए ऐसी प्यारी प्यारी कहानी लाते रहेंगे। थैंक यू, बाय बाय।